अस्सलाम वालेकुम। अक्सर दोस्त यही पूछते हैं सऊदी अरब के हवाले से कि कौन सा प्रोफेशन पे आना चाहिए। जैसे कि पाकिस्तान में बैचलर डिग्री होल्डर हैं या इंजीनियर्स हैं, वो यही समझते हैं कि हम इंजीनियर वीज़े पे जाके हमें इंजीनियर का जॉब मिले। हालांकि ऐसा नहीं है। आपके लिए जो यहाँ पे बेस्ट प्रोफेशन है वो कंस्ट्रक्शन वर्कर का है, उस पर आ सकते हैं। लोड अनलोड वर्कर हैं, उस पर आ सकते हैं। यहाँ पे आपको सारे जॉब मिल सकते हैं, जैसे कि इंजीनियर का जॉब हो, क्वालिटी कंट्रोल या कोई और हो, सेफ्टी ऑफिसर की हो, तो ये सारी जॉब आपको मिल सकते हैं इस प्रोफेशन पे। इस प्रोफेशन पे आपको एक तो बहुत बड़ा टेस्ट वहाँ पे नहीं देना पड़ेगा, दूसरा आपको यहाँ पे आके यहाँ पे दोबारा टेस्ट नहीं देना पड़ेगा और आपका इजीली काम वगैरह सारा सब कुछ हो सकता है। तो आप लोगों ने जो भी जब भी वीज़ा लेना है, लोड अनलोड वर्कर या कंस्ट्रक्शन वर्कर का वीज़ा ले, इसमें भी फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसका टेस्ट पाकिस्तान में आप इजीली पास कर सकते हैं। शुक्रिया।